शाम को मेरी बेटी को भूख लगी थी तो मैंने ब्रेड का क्या बनाया देख लीजिए। ब्रेड को गोल गोल काट लिया, अब उसमें शेजवान सॉस लगा दिया, थोड़े से प्याज डाल दिए, थोड़ा कैप्सिकम, थोड़े से हैलोपिनोस, थोड़े ब्लैक ऑलिव्स, टमाटर, एक चीज़ स्लाइस, और मैंने उसको ही दे दिया माइक्रोवेव करने। और ये 30 सेकंड में तैयार हो गया उसका टेस्टी सा ब्रेड पिज़्ज़ा। अब उसमें ऑरिगेनो डाला, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ज़्यादा पसंद करती है तो ज़्यादा चिली फ्लेक्स डालेगी, और ये सारा चिली फ्लेक्स